हेलो दोस्तों, मैं हूँ बजरंग मोबाइल एंड ई मित्र शिवनगर बाड़मेर से। हमारे यहाँ पर आईफोन संबंधित सारे कॉम्बो, बैक पैनल, सॉकेट और सारे मोबाइल की सारी रिपेयरिंग सस्ते वाजिब दाम में किए जाते हैं, होलसेल रेट में किए जाते हैं और सेकेंड हैंड मोबाइल भी हमारे यहाँ पर उपलब्ध है। आप एक बार हमारी दुकान पर आकर विजिट कीजिए और एक बार सेवा का मौका दीजिए। हमारी दुकान का लोकेशन रहेगा चौड़न चौराहे से आगे न्यू भगवती हैंडलूम, महाराजा स्कूल रोड, बाड़मेर, शिवनगर।